हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सभी को राधे राधे, जय श्रीमन नारायण। और आज है दशहरा और दशहरे के दिन ये नीलकंठ पक्षी और शमी के वृक्ष को देखना बहुत ही शुभ होता है। तो इसलिए आप भी दर्शन कर लीजिए। और आइए मैं आपको कुछ झांकी दिखाती हूँ जो कि हम दशहरा घूमने जा रहे थे तो वहीं रास्ते में हो रहा था। तो हमने भी वहाँ रावण के तो दर्शन नहीं हुए, लेकिन हनुमान और राधे कृष्ण और शिव और पार्वती के दर्शन हुए हैं। देखिए ये कुछ झांकियाँ हैं जिनके आप लोग दर्शन कीजिए और बताइए आपको कैसी लगी। हमारे इधर तो ऐसी झांकियाँ निकलती रहती हैं, होती रहती हैं। आपके उधर किस प्रकार से झांकी निकलती है कमेंट में जरूर राधे कृष्ण का आपको डांस दिखाती हूँ मैं। उन्होंने किस प्रकार से नृत्य किया है, देखिए ये राधे कृष्ण है। वीडियो पता नहीं आपको पसंद आए ना आए, लेकिन सामने से बहुत अच्छा लग रहा था, मन को आनंद कर देता था। ऐसा लग रहा था जैसे साक्षात दर्शन हो गए हमें बिहारी जी के। ज़्यादा भीड़ नहीं थी क्योंकि लोग जो हैं वो रावण देखने जा रहे थे, लेकिन हमें सामने झांकी दिख रही तो हमने झांकी देखना ज़्यादा पसंद किया। फिर हम रावण देखने नहीं गए और झांकी देखना ही ज़्यादा पसंद किया। इस वजह से काफ़ी भीड़ नहीं थी। ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई ताकि वीडियो लंबी हो जाती है तो आप लोग वीडियो स्किप कर देते हैं, पूरा देखते नहीं हैं। तो इस वजह से मैंने वीडियो शॉर्ट ही बनाया, ज़्यादा लंबा नहीं बनाया, ताकि आप दर्शन कर सकें और थोड़ा वीडियो का आनंद ले सकें। तो यह कृष्ण जी की झांकी ही समाप्त हुई है। हमारी माता पार्वती जी आ रही हैं, अब ये डांस करेंगी माता पार्वती अपने शिव शंभू के लिए। उसके बाद इनका विवाह भी कराया जाएगा। देखिए माता पार्वती फूलों के टोकरी लेकर आ रही हैं और इतना प्यारा डांस करेंगी। तो आइए आनंद लीजिए। स्पेस कम था इसलिए लोगों को थोड़ा पीछे किया जा रहा था ताकि स्पेस हो सके। प्रेम से कहिए जय भोलेनाथ। पार्वती बोली शंकर से, पार्वती बोली शंकर से, सुनिए भोलेनाथ जी। माता पार्वती का डांस जो है समाप्त हुआ। ये हमारे शिव शंभू जी हैं जिनका वरमाला विवाह कराया गया है और अब ये एक साथ डांस करेंगे। तो चलिए इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। मिलते हैं वीडियो आपको कैसी लगी।